Good afternoon to all. I will just give a brief summary of issues that the media has been asking MEA, and perhaps you would like to know as to what are those MEA related issues. Now, first of all, I'll start with evacuation of foreign nationals from India to various parts of the world on the request of foreign governments. So far, we have successfully evacuated, as of yesterday, 20,473 foreign nationals have been evacuated. And this involves several countries. This is an ongoing process. 20,473 foreign nationals have been evacuated as of yesterday. And this is an ongoing process. We are receiving excellent cooperation, and it's all government effort. All the departments that have been involved are doing it in a very coordinated manner, including great support from MHA, the state governments are also involved in this evacuation. So it's a very successful effort from the government of India on this front. Some questions also have come with regard to Indians abroad. Now, this is still a situation where we cannot give a definite answer because lockdown is still there. We need to assess this situation maybe closer to the date, and it will be a government decision in terms of how we manage the return of Indians. But let me assure you all that our ambassadors, our high commissioners in all these countries are in regular touch with the Indians abroad. They are being guided, there are helplines, and there is constant interaction with them, giving all support to them. MEA also, as you are aware, we have set up a control room, the COVID control room, where the helplines are active. We have a full team that is taking calls and guiding them in these matters. So, situation is under control, and we will review at a later stage about the return. The third item that has come into focus is about the hydroxychloroquine, the export of it. As you all are aware, the certain medicines were on restricted list, keeping in view the domestic situation, and few of them are in the prohibited list. I think this was reviewed over a period of time by the Committee of Secretaries, and the group of ministers also took decisions, keeping in view the domestic requirement, the domestic priorities, and then this were gradually relaxed. So a lot of medicines were lifted, keeping in view the domestic situation, but there is still hydroxychloroquine, which is in high demand globally. But I must bring it to your notice that a lot of requests on hydroxychloroquine are already there. Several countries have made requests for this particular item. And taking into view the domestic necessities and requirements, the domestic stock availability, and keeping a sufficient buffer for our own requirement, a decision was taken by the group of ministers to release some of the medicine, surplus medicine, for export purposes. So this is again an ongoing process. The first batch of the first list of countries have been approved, and the products have started to leave. So now we are working on the second list and subsequently the third list. But let me again underline and emphasize
that the domestic requirement and necessity will be a priority for the government. So I will stop here as far as MEA is concerned. If you have any other question, I'll come back. Thank you. Thank you. तो गृह मंत्रालय की तरफ से मेरी अपडेट आज की ये है कि लॉकडाउन का एनफोर्समेंट पूरे देश में चल रहा है. अर्बन लोकल बॉडीज़ ने हॉटस्पॉट में कोविड 19 को फैलने से रोकने के लिए अपने एफर्ट्स को और भी बढ़ा दिया है. गृह मंत्रालय ने आज फिर से राज्य सरकारों को पत्र लिखते हुए कहा है कि लॉकडाउन का एनफोर्समेंट सुचारू रूप से करें, विशेषकर आने वाले त्योहारों को ध्यान में रखते हुए. 9 अप्रैल को जो राज्य सरकारों से हमें जानकारी प्राप्त हुई है उसके अनुसार आज देश में 37,978 रिलीफ कैंप्स और शेल्टर्स द्वारा 14.3 लाख स्ट्रैंडेड माइग्रेंट वर्कर्स एवं अन्य ज़रूरतमंद लोगों को आश्रय प्रदान किया जा रहा है. इसमें से 34,000 से ज़्यादा रिलीफ कैंप्स राज्य सरकारों ने लगाए हैं और करीब 3,900 रिलीफ कैंप्स एनजीओज़ ने लगाए हैं. देश में लगभग 26,225 फूड कैंप्स भी लगाए गए हैं जिनमें 1 करोड़ से ज़्यादा व्यक्तियों को भोजन दिया जा रहा है. इनमें लगभग 14,799 फूड कैंप राज्य सरकारों द्वारा लगाए गए हैं और 11,426 फूड कैंप्स एनजीओज द्वारा लगाए गए हैं. कुल 16.5 लाख वर्कर्स को आश्रय एवं भोजन उनके एम्प्लॉयर्स और इंडस्ट्रीज द्वारा दिया जा रहा है. कल माननीय गृह मंत्री जी ने भारत पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश सीमाओं की सुरक्षा की समीक्षा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के ऑफिशियल्स के साथ VC द्वारा की. उन्होंने आदेश दिया कि बॉर्डर पर सतर्कता और भी बढ़ा दी जाए, खासकर उन एरियाज में जहां फेंसिंग नहीं है और कोई भी क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट अलाउ नहीं किया जाए. बॉर्डर एरियाज में जो हमारे किसान भाई बहन हैं उनको भी कोविड 19 एवं इसके रोकथाम के बारे में जागरूक करें. उन्होंने ये भी आदेश दिया कि ज़िला प्रशासनों के साथ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के ऑफिशियल्स कोऑर्डिनेट करें और ये इंश्योर करें कि कोई भी इनएडवर्टेंटली बॉर्डर फेंसिंग के उस पार ना जाए. धन्यवाद. जैसे मैंने आपको कल भी बताया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कोविड की इस लड़ाई को लड़ने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में 15,000 करोड़ रुपये का एक स्पेसिफिक पैकेज अनाउंस किया गया है. वह पैकेज है कोविड 19 इमरजेंसी रेस्पॉन्स एंड हेल्थ सिस्टम प्रिपेयरनेस पैकेज. इस पैकेज के तहत हम स्टेट्स को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे इन टर्म्स ऑफ कि उनका मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत किया जा सके, कैसे वे डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल बनाएं, कैसे कोरोना रिलेटेड टेस्टिंग फैसिलिटीज़ को अपग्रेड किया जाए, लॉजिस्टिक्स जैसे कि पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट, आइसोलेशन बेड्स, ICU बेड्स को कैसे हम स्टेट लेवल पर और एडिशनल संख्या में प्रोवाइड कर सकें. इसके साथ ही इस पैकेज के द्वारा मेडिकल स्टाफ और पैरामेडिकल स्टाफ की ट्रेनिंग और उससे रिलेटेड एक्टिविटीज़ भी की जा सकती हैं. साथ ही जैसे आप लोगों की नॉलेज में भी है कि हमारे को ज़रूरत होगी कि आज भी ऐसे केसेस आएंगे पेशेंट्स के लिए जहां ब्लड ट्रांसफ्यूज़न एज ए लाइफ सेविंग इवेंट की ज़रूरत है, तो इस समय में हमारे ब्लड बैंक किस तरह से काम करें, क्या प्रिकॉशंस लें, उससे संबंधित भी एक डिटेल्ड गाइडलाइंस हमने मंत्रालय की तरफ से इशू की है. इसके साथ ही वेंटिलेटर्स, फेस मास्क, सर्जिकल मास्क, पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट और कोविड 19 की टेस्ट किट या उससे रिलेटेड इनपुट को, ताकि उनके भी द्वारा हम एडिशनल उनको फैसिलिटेट कर सकें, उनकी सप्लाई को हम ऑगमेंट कर सकें, इसके लिए इनको कस्टम ड्यूटी और हेल्थ सेविंग से एग्जम्प्ट कर दिया गया है. हॉस्पिटल्स को डिफरेंट एरियाज में PPEs किस समय कैसे टाइप से यूज़ करने चाहिए, हाई रिस्क, लो रिस्क और मॉडरेट रिस्क प्रांतों में किस किस टाइप के प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, उससे संबंधित एक वीडियो टूल भी बनाकर हमने वेबसाइट पर और साथ में कम्युनिटी लेवल पर प्रचार के लिए हम लोगों ने उसको दिया है. साथ ही जैसे मैंने आपको बताया था, प्रेग्नेंट और लेबर मैनेजमेंट से संबंधित जो हमारे पेशेंट्स हैं, जो हमारे जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनकी गाइडेंस के लिए भी एम्स द्वारा देशव्यापी एक ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज की गई थी जिसको काफ़ी लोगों ने पार्टिसिपेट किया. अब तक
503 पीपल हैव रिकवर्ड और उनको डिस्चार्ज कर दिया गया है। कन्फर्म केसेस की संख्या देखें तो कल से आज तक में 678 नए केसेज आए हैं, जिससे कि टोटल संख्या 6412 केसेज हो चुकी है। टोटल 199 डेथ रिपोर्ट हुई हैं, जिसमें से 33 डेथ हैव बीन रिपोर्टेड इन लास्ट सिंगल डे। इसके साथ ही आज माननीय हेल्थ मंत्री जी ने स्टेट के सभी माननीय हेल्थ मंत्रियों के साथ और डिपार्टमेंट के अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा कोविड से संबंधित समीक्षा की थी, जिसमें उन्होंने कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल और प्रिपेयर्डनेस, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और सर्वेलेंस के ऊपर डिटेल चर्चा की, जिसके तहत सभी स्टेट्स ने इंश्योर किया कि वे हर तरह से सिचुएशन से निमटने के लिए तैयार हैं। जैसे मेरी सीनियर कुलीग ने इससे पहले हाइड्रोक्सिल क्लोरोक्विन के बारे में बताया, मैं आप लोगों को फिर आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा कि हम लोगों ने जो प्रोजेक्शन किया उसके हिसाब से जो हमारे क्लाइंटेल है इन टर्म्स को, जिनको हमें ये पर्टिकुलर दवाई देनी है, वह हेल्थ वर्कर जो कि कोविड पेशेंट से डील कर रहे हैं, जो ICU केसेस से डील कर रहे हैं, और जो फर्स्ट लेवल ऑफ हाई रिस्क कॉन्टैक्ट्स हैं जो कन्फर्म केसेस के हैं, तो उनके लिए हमने जो प्रोजेक्शन किया तो हमें करीब 1 करोड़ टैबलेट की ज़रूरत होगी जो आने वाले एक हफ्ते को अगर आप मिलाएं, और हमारे पास आज भी 3.28 करोड़ टैबलेट्स अवेलेबल हैं। यह मैं आप लोगों की दृष्टि में इसलिए लाना चाहता हूँ कि जितनी हमारी प्रोजेक्टेड रिक्वायरमेंट है इस टाइम, उसके 3 गुना से ज़्यादा टैबलेट देश के पास आज डोमेस्टिक यूज़ के लिए अवेलेबल हैं। इसके साथ ही एडिशनल रिक्वायरमेंट अगर हम मंथ एंड तक प्रोजेक्ट करें तो उसमें करीब 1.6 करोड़ टैबलेट्स की अगर ज़रूरत होती है, तो 3.28 करोड़ तो हमारे पास ऑलरेडी आज अवेलेबल हैं, जो कि हमारी मंथ एंड की रिक्वायरमेंट को भी पूरा करेगी। उसके अलावा भी 2 से 3 करोड़ एडिशनल सप्लाई का टाई अप करके देश के लेवल पर रखा गया है। यह मैं आप लोगों की दृष्टि में इसलिए लाना चाहता हूँ कि किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूज़न, कोई फील्ड में कोई डाउट ना हो। देश की जितनी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से डोमेस्टिक प्रोडक्शन हैज़ बीन 100% इंश्योर्ड, नॉट इवन फॉर टुडे बट आने वाले समय के लिए भी यह प्रोडक्शन इंश्योर करके रख लिया गया है। इसके साथ ही प्राइवेट सेक्टर में भी इसकी अवेलेबिलिटी हो, क्योंकि फिजिशियन की प्रेस्क्रिप्शन पर यह दी जा सकती है, तो उसके लिए भी 2 करोड़ टैबलेट फील्ड स्थाई पर स्टेट लेवल पर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए प्राइवेट सेक्टर द्वारा भेजी जा चुकी हैं। एक इशू और मैं आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा, वह यह है कि लैब टेस्टिंग के बारे में हम बात करते हैं, तो मेरी आप सबसे एक ही विनती है कि अगर आप देखें जनवरी में हमने एक लैब से अपना कार्य शुरू किया था, उस लैब को हमने 15 लैब तक बढ़ाया, और बढ़ाते बढ़ाते आज सिचुएशन यह है कि देश में पब्लिक सेक्टर में ही 146 लैब्स हैं और 67 प्राइवेट लैब्स हैं, जिनके करीब 16,000 से प्लस कलेक्शन सेंटर्स हैं। तो यह प्रोसेस भी जिस टाइप की इमरजेंसी से हम डील कर रहे हैं उस समय में भी हम देखें तो 2 या 3.5 लैब की पर डे की प्रगति से हमने लैब्स का जो गवर्नमेंट सेक्टर में ही अपस्केलिंग की है, और उस समय में जबकि हम कुछ 100 की संख्या में एक दिन में टेस्ट कर रहे थे, आज हमारी स्थिति ये हो गई कि आज से करीब 7-8 दिन पहले जब हम 5-6 हज़ार टेस्ट कर रहे थे, अब हमने कल 16,002 टेस्ट एक दिन में किए। और उससे भी एक लिंक, एक पॉजिटिव न्यूज़ मैं लाना चाहूँगा कि उसमें जो अगर टेस्ट हम देखें कि कितने पॉजिटिव आए, तो करीब उसमें 0.2% केसेज ही पॉजिटिव पाए गए। तो ये फिगर डे टू डे वेरी होगी, बट जस्ट टू ब्रिंग टू योर काइंड नॉलेज कि हमारा जो इन टर्म्स ऑफ इन्फेक्शन रेट, अगर हमने जो सैंपल्स कलेक्ट किए हैं उसमें उतना ज़्यादा नहीं पाया जा रहा है। इसके साथ ही जैसे आप लोगों की नॉलेज में, हमने रैपिड डायग्नोस्टिक किट्स को भी सैंक्शन दे दिया है, जिस एरिया में जिस प्रोसेस से यूज़ करना जाना चाहिए वह डिटेल भी हमने लोगों की निगाह में लाए हैं, और उसका ऑर्डर भी दिया जा चुका है, जिसको हम जल्दी से जल्दी वो सप्लाईज हम लोगों के पास अवेलेबल होगी, यह मैं आप लोगों को अवगत करना चाहूँगा। PPEs और N95 और वेंटिलेटर्स के बारे में इससे पहले भी मैं आप लोगों को बताता रहा हूँ, मैं फिर आप लोगों की नॉलेज में लाना चाहूँगा कि कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड इश्यूज थे, क्योंकि कई चीज़ें जो इम्पोर्ट की जाती थी और इम्पोर्ट बंद हो गया, लेकिन देशव्याप्त जो लेवल पर इसके बारे में हाईएस्ट लेवल से डे टू डे मॉनिटरिंग करके आज हम उस सिचुएशन में हैं कि पर्सनल प्रोटेक्शन के 39 मैन्युफैक्चरर्स देश में अवेलेबल हैं। और उसके साथ ही अगर आप देखें कि आज से 2 महीने पहले जो देश में स्थिति थी, जो स्टेट लेवल पर जो PPEs अवेलेबल थे, उसके दुगने PPEs यानी कि उतनी ही क्वांटिटी में PPEs हमने प्रोक्योर कर आज हमने सप्लाई भी स्टेट लेवल पर कर दिए हैं, हम उसको ऑगमेंट कर रहे हैं। यह मैं आप लोगों की दृष्टि में इसलिए लाना चाहता हूँ कि जो हमारे फील्ड स्थाई पर वर्कर्स काम कर रहे हैं,
मैं उन सबको आपके द्वारा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि किसी तरह का डाउट भय मन में ना रखें, गवर्नमेंट के लेवल पर जो रिक्वायर्ड एक्शन चाहिए, जो इस सिचुएशन में डिमांड करता है, उसके लिए रिक्वायर्ड एक्शन लिया जा रहा है। N95 मास्क, जैसे करीब 20 लाख मास्क देश में स्टेट लेवल पर अवेलेबल थे, तो हमने पिछले दो महीने में ही 9 लाख मास्क स्टेट लेवल पर अवेलेबल थे, तो हमने पिछले दो महीने में करीब 20 लाख मास्क स्टेट्स को एडिशनल प्रोवाइड किए हैं, और इसके साथ ही प्रोक्योरमेंट शुरू हो चुका है, और हम आने वाले समय में समझते हैं कि N95 मास्क को लेकर भी किसी टाइप की कोई दिक्कत फील्ड पर नहीं होगी। वेंटिलेटर्स में इससे पहले बता चुका हूँ, करीब 49,000 वेंटिलेटर्स का ऑर्डर भी हमने प्लेस कर दिया है, और उनका प्रोक्योरमेंट के हिसाब से अब उनकी सप्लाईज भी आने वाले टाइम में शुरू हो जाएगी। तो इस कंट्री जिस टाइप के इस चैलेंज को डील कर रही है, उस चैलेंज को मैनेज करने के लिए हर तरह से हर यथासंभव तैयारी करते हुए उसके लिए तैयार है। दो विषय मैं आपकी दृष्टि में फर्दर लाना चाहूँगा। एक ये विषय है कि इस लड़ाई में हमारे लिए सबसे ज़्यादा सपोर्ट, हमारा सबसे बड़ा सपोर्ट है हमारे फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर्स, और जब वे हमारे लिए हर तरह की टेंशन, हर तरह के इन्फेक्शन के खतरे को झेलते हुए हमारी सेवा कर रहे हैं, तो उनसे किसी भी तरह का दुर्व्यवहार वह हम सबके लिए नुकसानदायक है। हमारे लिए ज़रूरी है कि हमारी वर्कफोर्स पूरी मोटिवेटेड होकर हमें सपोर्ट दे। आप सबको विदित होगा कि 5 अप्रैल को माननीय प्रधानमंत्री जी की अपील के तहत हम सब लोगों ने अपने घर में कैंडल्स और लैंप जलाकर हमने उन सब का अभिनंदन किया था, उनका धन्यवाद किया था। मैं आप सबसे फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो धन्यवाद हमने लाइट जलाकर किया है, उस धन्यवाद को हम अपने एक्शन में भी कन्वर्ट करें। अगर एक भी इंसिडेंट देश में कहीं पर भी उनसे दुर्व्यवहार की आती है, तो चाहे हम सब लोग धन्यवाद दे रहे हैं, बट उस इंसिडेंट के हाईलाइट होने से हमारे फील्ड वर्कर्स का मोरल डाउन होता है। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कोई भी ऐसे कार्य कोई भी ना करे जिससे उनका मोरल और उनकी जो एक शक्ति है जिसके थ्रू वो हमें सपोर्ट दे रहे हैं, उसमें कोई कमी आए। इसके साथ दूसरा एक और मुख्य अंश है अनवांटेड फियर और स्टिग्मा। मैं आप सब लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, किसी भी बीमारी की तरह ये भी एक बीमारी है, तो इसमें अगर किसी को कोई भी डाउट हो, किसी की फैमिली में किसी मेंबर को कोई शक हो कि अगर उन्हें कोई ये बीमारी हो सकती है, उससे रिलेटेड सिम्टम्स हैं, तो प्लीज़ हमारी हेल्प करें। हेल्प अस टू हेल्प यू इज़ वॉट आई हैव बीन रिक्वेस्टिंग ऑल द टाइम। आप हमें बताएं कोई भी सिम्टम का अनुभव होने पर, हम यथासंभव आप सबके साथ मिलकर उस बीमारी का उसको टेस्टिंग करा के उसको कैसे हम निजात पा सकते हैं, उस पर हमें कलेक्टिवली काम करना है। इसमें किसी भी टाइप का डाउट ना रखें, बाहर आना बताना बहुत ज़रूरी है, तभी हम लोग मिलकर इस लड़ाई को लड़ पाएंगे। मैं हमेशा से रिक्वेस्ट करता रहा हूँ कि यह संपूर्ण सरकार और समस्त समाज की लड़ाई है, यह एक इंडिविजुअल सरकार की या समाज अलोन की लड़ाई नहीं है। आप सबकी नॉलेज में है कि पूरा देश ही नहीं, पूरी दुनिया इस लड़ाई से आज जूझ रही है। हम जितना कलेक्टिव होकर इस लड़ाई को लड़ेंगे, उतना ही बढ़िया ढंग से हम इसे जीत पाएंगे। और जैसे कि माननीय मंत्री जी कहते आ रहे हैं कि यह लड़ाई है जिसमें हमें सोशल वैक्सीनेशन का इस्तेमाल करना है, सोशल डिस्टेंसिंग के रूप में, और इस लड़ाई के लिए आप सबसे मेरी विनती है कि हम अपने देश की तरफ से एक एग्जाम्पल पूरी दुनिया को ये दिखाएं कि देश मिलकर लड़ा और इस लड़ाई से जीत चुका है। धन्यवाद। ICMR की तरफ से दो अपडेट है। पहला अपडेट है टेस्टिंग के बारे में। जैसा कि बताया चुका कि वी करंटली हैव 213 लेबोरेटरीज, दैट इंक्लूड्स 146 लैब्स इन पब्लिक सेक्टर एंड 67 लैब्स इन प्राइवेट सेक्टर। कल रात 9 बजे तक 1,44,910 सैंपल्स वेर टेस्टेड फ्रॉम 1,30,792 सस्पेक्टेड पेशेंट्स, जिसमें से 5,705 वेर पॉजिटिव। कल 16,002 सैंपल्स टेस्ट किए गए एंड दिस हैज बीन सब्सटेंशियल इंक्रीज ओवर लास्ट फ्यू डेज। दूसरा अपडेट है टेस्टिंग स्ट्रेटजी के बारे में। जैसा आपने देखा होगा ICMR वेबसाइट में, यस्टरडे वी एक्सपांडेड आवर टेस्टिंग स्ट्रेटजी फर्दर टू इंक्लूड ऑल सिम्टोमेटिक केसेस इन हॉटस्पॉट एरियाज। थैंक यू। थैंक यू। इससे पहले कि हम कुछ क्वेश्चन लें, दो छोटी अनाउंसमेंट्स हैं। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने ऑन 26th of March अनाउंसमेंट किया था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना स्कीम का। अंडर दिस पर्टिकुलर स्कीम ₹280 crore have been withdrawn by 1.37 lakh employees from the EFO funds.
द डिटेल्स आर ऑलरेडी देयर ऑन द पीआईबी वेबसाइट. द सेकंड अनाउंसमेंट इज अबाउट द मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज. मीडिया रिपोर्ट्स हैड बीन देयर अबाउट वेरियस रेलवे प्रोटोकॉल्स एंड प्रोस्पेक्टिव ट्रेवलर्स बाय द ट्रेन्स. दीज प्री मेच्योर रिपोर्टिंग इज लीडिंग टू अननेसेसरी एंड अवॉइडेबल स्पेकुलेशंस. ऑल कंसर्न वुड बी इंटीमेटेड एट अप्रोप्रिएट टाइम. सर, मेरा सवाल है नॉन कोविड पेशेंट को लेकर के. देश में करोड़ों ऐसे मरीज हैं जिनको फॉलोअप की ज़रूरत है, चाहे वो कैंसर के हो, टीबी के हो, या फिर ब्रेन ट्यूमर के हो. इस तरह की सर्जरी हुई है, उनको फॉलोअप किया जा रहा है. कई दिनों से वो अस्पताल नहीं जा पा रहे, उनको समझ में नहीं आ रहा कि वो कहाँ जाएँ. चूँकि हेल्थ केयर वर्कर भी संक्रमित हो रहे हैं, तो ऐसे में कई लोग ट्रीटमेंट भी नहीं दे पा रहे हैं. तो ऐसे लोगों के लिए क्या कंटिजेंसी प्लान है? सेकेंड, जो सारी का रिपोर्ट है, आईसीएमआर सवाल है कि सारी का जो रिपोर्ट है उसमें यह है कि 40% लोगों का कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं, कोई कॉन्टैक्ट हिस्ट्री नहीं है, जो आपकी रिपोर्ट है, तो उसका क्लेरिफिकेशन जो चाहिए. सर, एज फार एज जो हमारे बाकी पेशेंट्स हैं जो आज या जो हमारे लोग लॉकडाउन की स्थिति में घर पर हैं, उसके लिए हम लोगों ने और साथ में स्टेट लेवल पर भी बहुत सारे प्रयत्न चल रहे हैं. हम ये नहीं चाहते कि वह लोग बाहर निकलें और किसी भी तरह से इन्फेक्शन उनको लगे, तो उसके लिए हम लोग टेलीमेडिसिन और उस टाइप के डिफरेंट प्रोसेस थ्रू उनको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं. हमने इससे पहले भी कहा है इसेंशियल सर्जरीज के अलावा इलेक्टिव सर्जरीज को पोस्टपोन किया जाए और बाकी टाइम आप अपने घर पर रहते हुए ट्रीटमेंट थ्रू डिफरेंट वेज पर्टिकुलरली यूजिंग टेक्नोलॉजी आप उसको प्राप्त करें. दूसरा, जैसे कि आपने आईसीएमआर की स्टडी के बारे में बताया, मैं फिर आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा, अगर देश में कम्युनिटी ट्रांसमिशन होगा तो वी विल बी द फर्स्ट वन. हम ही आपको आके पहले बताएंगे, क्योंकि हमारे लिए ज़रूरी है कि हम आपके नॉलेज में लाएं कि देश में कम्युनिटी ट्रांसमिशन हो चुका है और इस कारणवश हम सबको एक्स्ट्रा और एडिशनल अलर्ट रहना पड़ेगा. मैं दो फिगर्स आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा. एक, जैसे मैंने कहा कि अगर 16,000 टेस्ट कल हुए देश में जो कि अक्रॉस द कंट्री हुए, उसमें करीब 320 ही पॉजिटिव आए, तो यानी कि 0.2% केसेज ही पॉजिटिव आए. दूसरा पॉइंट मैं आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा, ये स्टडी जिसमें बताया गया है कि हमने अगर सारी केसेस यानी कि रेस्पिरेटरी इलनेस के केसेस की रैंडम सैम्पलिंग अगर देश में की है तो उसमें करीब 1.8% केस पॉजिटिव आए हैं. तो इसमें आपको ये समझना होगा कि ये 1.8% पॉजिटिव जो केसेज आए, दीज आर फ्रॉम द आवर वीआरडीएल लैब्स, जो हमारी वीआरडीएल लैब्स प्राइमरीली उन्हीं एरियाज में लोकेटेड जहाँ पर ऑलरेडी केसेस पाए जा चुके हैं. इस स्टडी में आपको कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि ये ऐसे एरिया में आए जहां सिंगल केस भी नहीं पाया गया, तो ये उन्हीं एरिया में पाए गए हैं जहां केसेस पाए गए हैं. वेरी फैक्ट कि अगर ये स्टडी इंडिकेट करती है कि कुछ पर्टिकुलर केसेस में कॉन्टैक्ट की ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, कॉन्टैक्ट हिस्ट्री नहीं है, तो इट ओनली नीड्स फर्दर इन्वेस्टिगेशन कि हम उसकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री को फर्दर लोकेट करें. और साथ में, जैसे आप लोगों की नॉलेज में इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ, कुछ हमारे एरियाज हैं जहाँ केसेस का नंबर थोड़ा बढ़ जाता है, तो उन केसेस में कई बार कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग सही ढंग से हो नहीं पाती. तो फिर मैं आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा, देश में अभी कम्युनिटी ट्रांसमिशन नहीं है, उतनी भय की स्थिति नहीं है, लेकिन फिर भी हमें अवेयर रहना है, हमें अलर्ट रहना है और रिक्वायर्ड डूज एंड डोंट्स को फॉलो करना है. एंड नंबर ऑफ फ्रेश केसेस कंटिन्यू टू राइज ईच डे इन द रेंज ऑफ 700, रेजिंग डाउट्स इफ द वायरस हैज रीच्ड कम्युनिटी ट्रांसमिशन स्टेज और नॉट. I think it's more or less on the same lines. We can skip this question. Next is Mr. Amir. Can I add on to that? Yeah. So, जैसे आपने बताया, देखिए, for us it is a cause of concern कि अगर देश में केसेस बढ़ रहे हैं, हम सबको ये समझना होगा कि ये infectious disease is like a chain reaction. एक आदमी से दो को होगा, चार को होगा, वो चार और चार लोगों को फैलाएंगे. तो इसके लिए जरूरी है कि हमें इस chain of transmission को तोड़ने के लिए क्या कार्य करना है. उससे लिंक्ड ही इशू है कि वाइल वी शुड रिमेन कंसर्न कि हमारे केसेस बढ़ रहे हैं, हमें ये कंसर्न ये भी होना चाहिए कि क्या हम सोशल डिस्टेंसिंग का उस रिक्वायर्ड इंटेंसिटी के साथ अमल कर रहे हैं कि केसेस हमारे ना फैलें और हम हर तरीके से चेन ऑफ ट्रांसमिशन को तोड़ पाएं. ये बहुत जरूरी है हमारे लिए. सवाल सर ये है कि आईसीएमआर की रिसर्च एक रिपोर्ट को लेकर के बहुत सी खबरें चल रही हैं, उसमें ये खबर चल रही है कि अगर लॉकडाउन नहीं हुआ होता तो 15 अप्रैल तक देश में 8,20,000 से ज्यादा संक्रमित मामले आते. क्या ये सही है? क्या ये रिपोर्ट सही है जो चल रही है अभी इस समय? 8,20,000 से ज्यादा कर देता हूं सर, ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं.
मैं फिर ये बताता हूँ, आप ये समझें, दिस इज माई रिक्वेस्ट, इफ़ यू ऑल वर्क कलेक्टिवली वेरी हार्ड वी विल बी एबल टू मैनेज द केसेज. इफ एनी वेयर वी लूज, एनी वेयर वी डोंट फॉलो, कहीं हम भूल चूक करते हैं, तो वी कैन कम बैक टू सिचुएशन वेयर वी विल नॉट बी कॉल्ड सक्सेसफुल. तो इसीलिए हमें कलेक्टिवली मिलकर काम करना है. कम्युनिटी ट्रांसमिशन बिजनेस इन पंजाब. वन लेडी फ्रॉम चंडीगढ़ वेंट शॉपिंग एंड ऑल दोज हु केम इनटू कॉन्टैक्ट विद हर आर टेस्टेड पॉजिटिव. हैज द कम्युनिटी ट्रांसमिशन बिगन? सर, लेट मी अगेन रीअश्योर यू, जब भी कम्युनिटी ट्रांसमिशन की कोई स्टेज आएगी, हम लोग आपको आके बताएंगे. अभी मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, एक्चुअली चैलेंज आज लोकल ट्रांसमिशन और कम्युनिटी ट्रांसमिशन अलोन नहीं है. चैलेंज ये है कि जो प्रिकॉशनरी स्टेप्स, जो कंटेनमेंट स्टेप्स हमें लेने हैं, क्या हम सब लोग कलेक्टिवली मिलकर उसको ले रहे हैं? सर, मेरा भी सवाल वही ICMR रिपोर्ट को लेकर है, जिसमें दावा किया गया है कि अगर लॉकडाउन नहीं होता तो 15 अप्रैल तक देश में 8 लाख से ज्यादा कोरोना संक्रमित लोग होते. नहीं, ये MEA के एक जो अधिकारी है उनके हवाले से खबर चली है, उन्होंने विदेशी प्रतिनिधियों की ये बात बताई है. आई थिंक दिस हैज ऑलरेडी बीन कवर्ड. एंड लास्ट क्वेश्चन फॉर मिस्टर सुनील प्रभु. First to the MHA, then to MEA, then to Health Ministry. I think don't make it 3-in-1. Each are very critical. One is for MHA is the supply chain, because because everybody is very badly affected in terms of fruit grains. What steps are being taken in that regard, especially in agriculture sector, because there is a talk of extending the lockdown. So many people are concerned about, you know, black marketers hoarding has started. Let her reply. As I have mentioned earlier, that the interstate cargo movement is being monitored regularly. The railway movement, the airline services which have been started, the air cargo movements, these are being also monitored regularly. The state governments are working on ensuring that all the essential supplies as well as the agricultural operations happen timely. To MEA, the question is, you said the first list has been cleared. There are other demands from other states. This was, hydrochlorine was going to be on a case-to-case basis. It's still restricted. The minister will take a call on that. How are you making that preferential list of countries? Because you have already, we have got, world leaders from Mr. Trump to Brazil, you know, thanking the Indian government. So how are you, what is the criteria that you're following? And in this regard, do you believe that there is a quid pro quo on this, or is it just a humanitarian gesture? As I said in my opening remarks, the requests from countries were already existing, for the hydroxychloroquine. So we analyzed the requests. Sometimes the demand could be very high, but we need to rationalize, because this particular drug is in high demand. And almost all countries in the world which are affected are asking for it. So it was an internal discussion and in consultation with Department of Pharma, Health, and various others in the empowered committee, which decided how much to make available for export. Now your question is about how did we rationalize it. I think there again is a first come first basis. Whoever made the first request, then we went through that process. Of course, the neighborhood is very important. There are countries which are very vulnerable and they are in high demand and need of this medicine. So we went through that process of making an assessment as to who would need first, and also global situation, which are countries mostly affected by it. And accordingly, a first list went through the process of clearance, empowered committee, and then recommending to the committee of secretaries, and then the group of ministers. So that is almost over. That's the process. Now, every time we take a decision, how much to make available for exports is again an assessment of the internal stock availability requirement and then the buffer. So this is an ongoing process. I'm just coming from the import committee meeting on this particular issue. So we are doing it in a very balanced, rationalizing the demands of various countries in this. Thank you. Thank you very much, friends. Thank you.